हाय दोस्तों, मैं भरत सिंह और ये अपना दीपक भट्ट। तो ये दोस्तों अब हम दोनों मिलके डांस करेंगे क्योंकि आधे लोग हमारे जो टीम में थे वो हट चुके हैं। मतलब कि वो यहाँ नहीं है, कोई घर गया है, कोई कहीं गया है। तो इसके बाद हमारी न्यू ईयर पार्टी होने वाली है, पार्टी। हम ये करेंगे। तो यार सबसे पहले दीपक भाई को हैप्पी एंडिंग दे। सेम टू यू ब्रो। साल का यार, तुम्हारा नहीं, तुम्हारा तो अभी बहुत है। इस धरती पर अभी वो लात मारती लाल हो गया, पीछे से लाल हो गया। तो अभी इन्होंने इस धरती पर बहुत सारे पाप अभी करने हैं। बहुत सारी लड़कियां इन्होंने पटानी है अभी। या अभी से इनका ऐसा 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 कुछ होने वाला नहीं है। बाकी इनको आए दिनों लड़कियां पसंद आती रहती हैं। वो मंगल बाजार के पजामे और इनके ड्रामे कभी खत्म नहीं होते हैं। कभी इनको एक पसंद आती है तो कभी दूसरी पसंद आ जाती है, ऐसी बात नहीं है। इनको जहाँ पर भी लड़कियां दिखती हैं ये ताड़ना शुरू कर देते हैं और ये प्यार कर बैठते हैं। इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे लड़की 10 साल बड़ी हो या उसके 4 बच्चे हों, ये बस प्यार कर लेते हैं। क्योंकि ये थोड़े चिलकर हैं, क्योंकि ये बहुत बड़े दिलकर हैं, इसलिए इन्हें अंतर नहीं दिखाई देता। चाहे वो 4 बच्चों की माँ हो या वो कुंवारी लड़की हो, इन्हें उसमें कोई अंतर नहीं दिखता है। ये बस प्यार कर बैठते हैं और इनको बस उसी में इंटरेस्ट होता है। बस हाँ, ये है कि सामने वाली थोड़ा गोरी होनी चाहिए। वो गोरी हो, 4 बच्चों की माँ हो, इनको चलेगा, लेकिन शर्त यह है कि वो गोरी होनी चाहिए। तो दीपक भाई बहुत ही उस किस्म के इंसान है, प्यार ज्यादा करने वाले इंसान। तो ऐसी कोई लड़की हो जिसके 4 बच्चे हों और वो एक प्रेमी की तलाश में हो, तो दीपक भाई से संपर्क करें। आप कमेंट कर सकते हैं और मैं कमेंट में दीपक भाई का नंबर आपको दे दूंगा। तो आप कमेंट में अपना नंबर लिख के दीपक भाई आपसे संपर्क कर लेंगे। ओके, तो आइए दीपक भाई से जानते हैं उनके दिलो हाल कि उनके दिल में आखिर क्या है। तो आइए दीपक भाई बताइए अपने दिलो हाल दर्शकों को। ये समझे ना भाई ने क्या बोला? भाई की बात को फॉलो करना। तो दीपक भाई आपके दिल में है क्या वैसे? दिल में दिल है। ओ, दिल में दिल है, हम मुझे लगा गोबर है। नहीं यार भाई, क्या बोल रहे हो आप? आपके दिल में गोबर हो तो? कहीं ऊ तो ही है। नहीं नहीं। ओ अच्छा। तो चलो बाय दोस्तों। नहीं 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 नहीं, बाय अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं। दीपक भाई वापस आइए, आज तक बताइए ना आपने कितनी महिलाएं और कितनी लड़कियां पटाई हैं। बताइए बताइए, सर मत खुजलाइए। ये देखिए, ये सर खुजलाने लगे हैं, गिनती कर रहे हैं, गिनती कर रहे हैं। देखो देखो, गिनती कर रहे हैं। आइए ना, आइए आइए आइए, बताइए। दीपक भाई ऐसे नहीं होता, शर्माइए नहीं। कितने हो गए? 98। दीपक भाई बोल रहे हैं अभी तक 98 हो गए, 99 की तलाश जारी है। तो दर्शकों आपसे निवेदन है कि अगर वो 99 लड़की आपकी नजर में कहीं भी आपको मिलती है तो प्लीज दीपक भाई से संपर्क करें। दीपक भाई का नंबर वही है, 8979532241। वही इनका नंबर है, पहले भी वही था, आज भी वही है। तो आपसे निवेदन है कि संपर्क करें दीपक भाई से। दीपक भाई अभी भी कुंवारे हैं। 98 लड़कियां, मतलब लड़कियां महिलाएं मिला के 98 हो गई हैं। तो कमेंट कर दो यार। तो ठीक है, आज का ब्लॉग यहीं पर समाप्त करता हूँ। आप जरा डांस कर लेता हूँ, खा पी रखा है तो उसे बाहर भी निकालना है ना। यहाँ से नहीं यार, यहाँ से भी नहीं, वैसे मतलब पसीने के बल उसे बाहर निकालना है। तो आप सभी को एडवांस में हैप्पी न्यू ईयर। तो अब हम अपना कार्यक्रम करते हैं, वो नहीं दिखाएंगे यार, बड़ा गंदा डांस करते हैं क्योंकि हमें डांस करना आता नहीं है, हम जाहिलों की तरह डांस करते हैं। तो डांस हम आपको नहीं दिखाएंगे। तो आपने यहाँ तक भी वीडियो देख लिया तो बहुत बहुत धन्यवाद। और जिसने नहीं देखी, जिसने आधे से क्रॉप कर दिया बाहर में जाए, और आपने यहाँ तक देखा, हमें हमें सुना, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपका आने वाला साल शुभ हो। हैप्पी न्यू ईयर विद एडवांस। मैं अपनी वाणी को यहीं पर विराम देता हूँ। बाय बाय।